everyone. Thank you very much for being here on a short notice. I'm extremely sorry that we got a bit late because of the traffic. So this event is all about a store launch. We are launching our exclusive store in Zirakpur. We have Mr. Raman, who is a mall head. I have my partner Sushil Misra, who is along with me. So we are launching Xtep store. This is the second store in Punjab, third store in Punjab, in fact. One we have in Bucho Mandi, second last month we launched in Ludhiana, and this was in Zirakpur. So it's a sports brand, and we are expecting a great support from all of you guys and the entire Punjab. We are very happy to be here. I'm basically from Bombay. I'm a franchisee owner. So open to you guys. Anything, whatever you want to ask, please, you can discuss. I think we can share some details about the product. Okay, I'll do that. So Xtep is basically almost 20-year-old company. Is listed in Hong Kong Stock Exchange. This is basically a fast fashion products. You must have seen so many sports brands in India and across the world. So we are one of them. We are one of the largest sports brand, has more than 7,000 stores across the world. In India, we started around 2 years back, and already we have 25 stores in India. Brand is targeting approximately 50 stores in this year, around 50 stores, and post that they are also planning to have brand ambassador and going in advertising and promoting the brand. The products are fantastic. These are technological products. Each and every product has been designed by keeping sports people in mind. Unki kya requirement hoti hai, unki kya expectations hoti hai. Along with sports, we also cater to people who like fashion. So people, age group between 18 to 40, 45, they love our products. If I personally invite all of you guys to come and have a look at the products. So these are very economical products. The ranges is between 3,000 to 7,000. Our sports shoes range, if you actually see, is between 3,000 to 7,000. The fabric is very comfortable, very easy. It's like heat proof. And if you actually wear, then you can understand what kind of quality we use. So स्पोर्ट्स के लोगों को पसंद आता है, फैशन के लोगों को पसंद आता है, यंग जनरेशन को पसंद आता है. डिज़ाइन, क्वालिटी, प्राइस, सब के अंदर ये बहुत ही परफेक्ट प्रोडक्ट है. वी आर बेसिकली इनटू शूज एंड अपेरेंस. स्पोर्ट्स में आप फुटबॉल को हम कैटर करते हैं, हम लोग बास्केटबॉल को कैटर करते हैं, हम लोग रनिंग को कैटर करते हैं, ट्रेनिंग जिम को वी आर कैटरिंग. सो दिस इज अबाउट प्रोडक्ट्स. ये बहुत ही इनफैक्ट बढ़िया सवाल पूछा आपने ऑनेस्टली. और मैं इस ब्रांड के साथ जुड़ा हूँ ऑलमोस्ट एक साल से पहले. जब कोविड आया था, बिफोर दैट आई विजिटेड देयर फैक्ट्री, एंड इनफैक्ट हमने 50 स्टोर्स प्लान किए उनके साथ. तो हमें भी डाउट था कि पोस्ट कोविड मार्केट अच्छा एक्सेप्टेंस नहीं आएगा, बिकॉज एवरीबडी मेरे और भी स्टोर्स हैं अलग अलग ब्रांड्स के, हमने हर एक इंडस्ट्री में डिप देखा है. बट अगर आप स्पोर्ट्स इंडस्ट्री को देखें तो इसमें कोई डिप नहीं आया. ईच एंड एवरी ब्रांड, पहले वो जितना बिजनेस करते थे, आज वो ऑलमोस्ट अपने नंबर्स पे आ गए हैं. मेरे साथ मॉल से रमन जी है, वो आपको बताएंगे कि कोविड के बाद स्पोर्ट्स ब्रांड में क्या फ़र्क आया. स्पेशली जो कॉस्मो मॉल है वो स्पोर्ट्स के लिए ही ज़्यादा जाता है. ऑनेस्टली लोग ज़्यादा अवेयर हो चुके हैं, लोग ज़्यादा अपनी फिटनेस को लेके सीरियस हो चुके हैं. पीपल नाउ, और ये तो कल्चर है, अगर मेरे को जिम जाना है तो सबसे पहले मैं कपड़े खरीदूंगा जो जिम फ्रेंडली कपड़े हैं. तो मुझे अगर जॉगिंग भी करनी है, मुझे रनिंग भी करनी है, द फर्स्ट थिंग आई विल गो एंड बाई, आई डू द शॉपिंग. So in fact, post COVID, sports industry is doing good business. They are positive. बाकी बहुत सी इंडस्ट्री है जिनको नेगेटिव इफेक्ट आया है. हमारे बिजनेसेस में भी काफ़ी बिजनेसेस है जहाँ पे जरा इश्यूज, बट स्पोर्ट्स में देर इज नो डिफरेंस. इट हैज़ एक्चुअली ग्रोन अप. और स्पेशली पंजाब, टू बी वेरी ऑनेस्ट, बट पंजाब जो बहुत ही स्पोर्ट्स फ्रेंडली स्टेट है, और यहाँ पे मैंने बहुत सर्वे किया है, मैं बहुत सिटीज़ में घूमा हूँ इस साल में, बिल्कुल भी फर्क नहीं है. दे आर लविंग न्यू ब्रांड्स, ब्रांड कॉन्शियस लोग हैं, दे आर लविंग स्पोर्ट्स प्रोडक्ट्स. थैंक यू. 50% है ये, वाकई 50% है या रेट बढ़ाकर 50%?
अच्छे ब्रांड्स ऐसा नहीं करते, जो जेन्युइन जेन्युइन बड़े ब्रांड्स होते हैं दे डोंट डू ऑल दिस, उनको जरूरत नहीं पड़ती है ऑनेस्टली। सर कहाँ कहाँ से चंडीगढ़ में कहाँ मिल पाएगा और क्या क्या मिल पाएगा, साइकिल भी है उसमें? नहीं नहीं नहीं, ये बेसिकली अपैरल एंड शूज, जो टॉप आप पहनते हैं, जैसे मैंने जैकेट पहन रखी है, सुशील ने जैकेट पहन रखी है, जैकेट्स, टी शर्ट्स, लोअर्स, स्पोर्ट्स शूज, सॉक्स, एनीथिंग विच यू नो यू वेयर, स्पोर्ट्स प्रोडक्ट्स, या एक्सटेप इज द नेम ऑफ द ब्रांड, और जो जैकेट्स है वो भी एक्सटेप की होगी, जो टी शर्ट्स है वो भी एक्सटेप की भी होगी की होगी, जो शूज है वो भी एक्सटेप की होगी। हम बेसिकली तीन कैटेगरी को कैटर कर रहे हैं, एक है फुटबॉल, एक है बास्केटबॉल, रनिंग एंड ट्रेनिंग, एंड उनके साथ साथ नाउ वी हैव आल्सो स्टार्टेड वॉकिंग कैटेगरी। सो एवरीथिंग इन स्पोर्ट्स, आप जो भी आप स्पोर्ट्स में अपैरल में देखते हो या यू नो शूज में देखते हो, यू विल गेट एवरीथिंग एंड यू लव द डिजाइन गाइस। आप आके देखिए, पहन के देखिए, एक्सपेरिमेंट कीजिए। देन प्राइस सिटी में कितने स्टोर हैं? प्राइस सिटी में ही हमारा पहला स्टोर है। एक्सपांशन के बारे में सुशील आपको बताएंगे कि व्हाट वी आर प्लानिंग टू एक्सपांड। हम पंचकुला में प्लान कर रहे हैं, हम चंडीगढ़ एलांटे में प्लान कर रहे हैं, हम प्लान कर रहे हैं सेक्टर 17 में, वी आर प्लानिंग इन मोहाली ऑल्सो, बट रेस्ट ऑफ पंजाब में क्या एक्सपांशन है उसके बारे में सुशील आपको बताएंगे। हेलो एवरीवन, सुशील कुमार मिश्रा, आई एम द फ्रेंचाइजी साइड फ्रॉम आर्किटेक्ट। एक्सपांड के बारे में यदि आपको सवाल पूछना है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। पहला स्टोर जो है वॉक अराउंड होगा उसका? सर अभी हमारा जो पहला स्टोर है वो लुधियाना में है, मॉडल टाउन में, जो हमने रिसेंटली 18 जुलाई को ओपन किया था। ये हमारा सेकेंड स्टोर है जीरकपुर में। जीरकपुर में एक सबसे बड़ा ब्रांड तो आई थिंक आपको पता है नाम, वहाँ पे लोग जा सकते हैं, ट्राई भी कर सकते हैं, सब कुछ है वहाँ पे अवेलेबल, सब कम्प्लीटली आउट एंड आउट मॉल। तो आप कैसे देखेंगे, फील करेंगे? नहीं सर, हमारा जो जीरकपुर में जो स्टोर है वो भी ऑस्मो मॉल के अंदर ही है। चंडीगढ़ में कब तक? वी आर प्लानिंग एज सून एज पॉसिबल, वी आर ओपनिंग 50 स्टोर्स इन नॉर्थ इंडिया। सो जलंधर में हमारे को खोलना है, अमृतसर में खोलना है, तो जितने भी एरिया हैं पंजाब में वो हम सब जल्दी कवर करेंगे। इंडिया में टोटल स्टोर हैं अभी ऐसा 25 स्टोर हैं। ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन अभी नॉर्थ में ही है? यस, नॉर्थ में ही है सर, क्योंकि आप नॉर्थ के ऊपर जा रही हैं, इस वजह से बता रहे हैं कि ऑल ओवर इंडिया है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। कंपनी जब स्टार्ट हुई थी, व्हेन दे केम टू इंडिया, दे स्टार्टेड फ्रॉम बैंगलोर, हमारा हेड ऑफिस एक्सटेप का बैंगलोर में। साउथ के अंदर काफ़ी स्टोर्स उन्होंने ओपन किए हैं, बट मेरा पर्सनली एज अ फ्रेंचाइजी ओनर आई एम इंटरेस्टेड इन नॉर्थ इनिशियली। मैं बॉम्बे रहता हूँ और मेरा हमने नॉर्थ की 50 स्टोर्स प्लान किए उनके साथ, बाकी नॉर्थ ईस्ट में भी काफ़ी स्टोर्स ओपन हो गए हैं। लास्ट मंथ दे ओपन 8 स्टोर इन नॉर्थ ईस्ट, साउथ में काफ़ी 12 या 15 स्टोर साउथ में है। मेरा हम लोग का जो फोकस है वो फिलहाल नॉर्थ है, जहाँ पे हम हिमाचल, पंजाब, यू नो उत्तराखंड, उत्तरांचल, ऑल दिस एरियाज वी आर कवरिंग, जम्मू एंड कश्मीर, ये सब हम कवर करते हैं। सॉरी, प्रोडक्ट्स हाँ, अभी हम लोग वहाँ पे शोकेस करने वाले हैं, जस्ट गिव अस 15 मिनट्स, इफ दे आर अरेंजिंग तो हम आपको प्रोडक्ट्स दिखाएंगे सारे। बेटर प्रोडक्ट है, बढ़िया प्रोडक्ट है, वो क्या है आपके? हमारे सारे प्रोडक्ट्स ही बढ़िया है, मैं खुद पर्सनली बहुत यूज करता हूँ। लोग शूज और दोनों को पसंद करेंगे ऑनेस्टली। मेरा लुधियाना के अंदर यू वॉन्ट बिलीव, हमने स्टार्ट किया था 18 जुलाई को, इट इज़ नॉट इवन वन मंथ, और जनरली इनफैक्ट क्लोज टू 2 मंथ। जनरली ये जो सीजन होता है वो सेल के लिए डाउन होता है, लेकिन मुझे लुधियाना देख के बहुत यू नो मोटिवेशन मिल रहा है, क्योंकि वहाँ पे अभी हमारे पास रिपीट कस्टमर्स आने स्टार्ट हो गए हैं। मोस्ट ऑफ आवर कस्टमर्स आर रिपीट कस्टमर इन लुधियाना, और तो ब्रांड को बहुत लोग जानते नहीं है, बट स्टिल वी आर वेरी क्लोज टू यू नो नंबर वन नंबर टू ब्रांड्स इन टर्म्स ऑफ सेल्स। अगर उस एरिया को आप देखेंगे तो हमारी सेल उनके काफ़ी आसपास है। So all the products are good. आपको नहीं लगता कि आपने स्टार्टिंग की है वो अभी एक कोरोना टाइम चल रहा है, उसमें भी सेल कम होती है और बारिश का टाइम वैसे ही कम होती है, तो इसको हमें किसी और टाइम में स्टार्ट कर सकते हैं? देखिए, हमें 50 स्टोर करने हैं, अगर हम टाइमिंग का वेट करेंगे
तो शायद बहुत लेट हो जाएगा। और ये सबसे बढ़िया टाइम नहीं है, बिकॉज ये टाइम ऐसा है कि बहुत सारे लोग बहुत टाइम तक शॉपिंग नहीं किए हैं, तो नाउ एवरीबडी वॉन्ट्स टू गो आउट एंड शॉप, एवरीबडी हैज स्टार्टेड फोकसिंग ऑन स्पोर्ट्स, एवरीबडी स्टार्टेड फोकसिंग ऑन हेल्थ। सो आई पर्सनली फील दिस इज द बेस्ट टाइम एंड वी आर गेटिंग द नंबर्स व्हाट वी एक्चुअली टारगेटेड। दिस इज एक्चुअली द बेस्ट टाइम। रेंटल्स हमको काफी मॉल से सपोर्ट मिल रहा है, तो दिस इज द टाइम वेयर यू नो वी आर गेटिंग अ डीसेंट रेंटल्स ऑल्सो, लैंडलॉर्ड सपोर्ट कर रहे हैं, तो आई फील इट्स अ गुड टाइम। यस, ईच एंड एवरीथिंग जो इसके अंदर लगता है, मतलब 0 to 100 जो भी मटेरियल लगता है, सब कुछ इन हाउस है, इट्स ऑल इन हाउस। मैन्युफैक्चरिंग 3-4 जगह है, प्रोमिनेंटली चाइना, ताइवान, बहुत जगह है, मतलब ऑलमोस्ट देयर वर 28-29 फैक्ट्रीज इन साउथ ईस्ट एशिया। साइकिल हमारा प्रोडक्ट नहीं है, साइकिल इंडस्ट्री पूरी पंजाब में है। हम लोग साइकिलिस्ट को कैटर करते हैं, वी वुड प्रोबेबली लाइक साइकिलिस्ट टू कम ऑन अवर बोर्ड। हाँ जी, टोटल प्रोडक्ट्स मे बी वैरायटीज होती है, जैसे फुटबॉल के अंदर काफी डिजाइन्स है, जैसे बास्केटबॉल के अंदर काफी डिजाइन्स है, तो काफ़ी होंगे, मतलब बहुत प्रोडक्ट्स होंगे, हर एक क्वालिटी, हर एक जैसे जैकेट है, इसके अंदर भी 15-16 डिज़ाइन है, अलग अलग टाइप की, अलग अलग वैरायटी की, तो देर आर मेनी डिज़ाइन्स। आई कांट, मेरे को ऐसा नंबर तो बता नहीं पाऊंगा, बट देर आर मेनी प्रोडक्ट्स। वेलकम एवरीवन हियर एंड रियली गुड आफ्टरनून टू एवरीवन। आई एम एक्टिंग एज अ प्रोजेक्ट हेड फॉर द कॉस्मो। So Cosmo, in fact, everybody knows it's one of the biggest USP that is defined as a, it's a FO, it's a factory outlet mall. And our main prime focus is to have a best of the bestest brands inside a single window. If you come across, if you enter the property, you will have a view of the Nike biggest store we are catering. We are having Adidas, Skechers, Levi's, Puma, and a lot of more brands. In fact, recently, we opened the PVR also here, which is the biggest full screen PVR. And the best part of the Cosmo is the best part of the Cosmo, you again discount 24/7 in the property. You come here, you will have a big discount. It's normally closed from 40 to 70, like we open Rectim here, which is the biggest Rectim in Pan India. Although it was working here with approximately carpet area of 300 square foot area, but because of the huge demands, now he opened with the carpet area of 11,000 square foot area. So, and it's hello, and it is really very, very up to the marks. And now we are opening Forever 21. We are opening a huge fine dining restaurant here. You will see that's dining in air. It is now something special in the whole north. You will not see. The crane has it has reached here only yesterday, and probably the store will be operational in a day or two. Then you will have a dinner effect at a height of 80 feet. The crane will lift you at 80 feet, and you will enjoy the whole ambience there. And moreover, we have already signed with the Pirates of the Grill. And that is a coming huge. It is coming approximately 150 seater Pirates of the Grill. Now we are working there also. The best part, we are only having brands. We don't we concentrate on the brands. We don't go for the non-brandings. So this is the USP of the Cosmo Mall. We welcome everyone here, and it's really good afternoon to everyone. I am acting as a project head for the Cosmo. Cosmo, in fact, everybody knows it's one of the biggest USP that is defined as a FO. It's a factory outlet mall. And our main prime focus is to have a best of the bestest brands inside a single window. If you come across, if you enter the property, you will have a view of the Nike biggest store we are catering. We are having Adidas, Skechers, Levi's, Puma, and a lot of more brands. In fact, recently, we opened the PVR also here, which is the biggest full screen PVR. And the best part of the Cosmo is it's pure
Hello. The best part of the Cosmo, you avail discount 24/7 in the property. You come here, you will have a take discount. It's normally close to number 40/70. Like we open Rectiv here, which is the biggest Rectiv in Pan India. Although it was working here with approximately carpet area of 300 square foot area, but because of the new demands, now he opened with the carpet area of 1100 square foot area. So, and it's hello, and it is really very, very up to our marks. And now we are opening Forum at 21. We are opening a huge fine dining restaurant here. You will see that's dining in air. It is now something special in the whole north. You will not see the crane has it has reached here only yesterday, and probably the store will be operational in a day or two. Then you will have a dinner effect at a height of 80 feet. The crane will lift you at 80 feet, and you will enjoy the whole ambience there. And more or less, and we have already signed with the Pirates of the Grill. And that is a coming huge. It is coming approximately 150 seater Pirates of the Grill. Now we are working there also. The best part, we are only having brands. We don't we concentrate on the brands. We don't go for the non-brandings. So this is the USP of the Cosmo Mall.